हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सभी लोग। और आज हम करने जा रहे हैं 50,000 का पीसी बिल्ड। तो चलिए अपने वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो अपना सबसे पहला कंपोनेंट होने वाला है दोस्तों CPU, जो कि है Ryzen 5 3500, जो कि आता है 6 कोर्स और 6 थ्रेड के साथ, जिस बेस क्लॉक है 3.6 GHz एंड बूस्ट क्लॉक है 4.1 GHz की। तो दोस्तों काफ़ी अच्छा CPU है ये, जो कि है 11,200 रुपीज़ का। तो अपने दूसरे कंपोनेंट को और बढ़ते हैं, जो कि है GPU। तो दोस्तों GPU में हम लोगों ने यूज़ किया है NVIDIA GTX 1660 6GB, जो कि है गाइस GDDR5 ये वाली। तो आप ये वाली रैम GPU यूज़ कर सकते हैं, या फिर 1050 Ti भी यूज़ कर सकते हैं आप अपने इस बिल्ड पर। दोस्तों जो तीसरी कंपोनेंट है वो है अपनी रैम। और दोस्तों रैम में हम यूज़ कर रहे हैं डाटा की XPG GAMX D30 ये वाली रैम। आपको ऐसी 2 रैम लेनी है, जो कि टोटल हो जाएगी 6370। 2 रैम लेनी है आपको। ओके फ्रेंड्स। तो जो दूसरी कंपोनेंट है अपना वो है केस। फिर केस में आपको यूज़ करना है दोस्तों सर्कल का, नहीं कॉर्सेर का लेना है दोस्तों आपको केस। कॉर्सेर में दिखाता हूँ, कॉर्सेर दोस्तों जैसे देख सकते हैं ये रहा कॉर्सेर कैबिनेट। ये आपको लेना है, मिड टावर कैबिनेट है दोस्तों, काफ़ी अच्छा है। देख सकते हैं आपको उसके साथ RGB फ़ैन मिलेगी एक फ्री। तो ये आपको ले लेनी है, काफ़ी अच्छी केस है दोस्तों। तो दोस्तों जो अपना दूसरा और कंपोनेंट है वो है हार्ड डिस्क HDD। वो आपको लेनी है WD1 की, WD1 ब्लू ये वाली लेनी है आपको। ये वाली हार्ड डिस्क लेनी है दोस्तों आपको। और दोस्तों फिर आपको पावर सप्लाई में जो चीज़ लेनी है वो है कूलर मास्टर की तरफ से MWE 440 वॉट्स की पावर सप्लाई। ये फर्स्ट नंबर वाली आपको ले लेनी है, ये वाली। और दोस्तों आखिरी कंपोनेंट रह गया मदरबोर्ड, जो कि है अपना MSI B450M सॉरी, ये वाली आपको लेनी है। इसमें 2 रैम स्लॉट्स हैं, और आप मैक्स रैम इसमें 32 GB की लगा सकते हैं। 2 USB पोर्ट से 3.0 उसके। काफ़ी अच्छी मदरबोर्ड है ये भी, आप देख सकते हैं। तो ये वाली मदरबोर्ड ले रहे हैं। तो पूरे कंपोनेंट्स मिला के मैं आपको बता देता हूँ कितने प्राइस हो रही है, इस बिल्ड की प्राइस बता देता हूँ। तो अपना जो मदरबोर्ड था दोस्तों वो था 6,490 रुपीज़ का। और अपना GPU था 17,000 का। और रैम था 6,370। और CPU जो है वो है 11,200। और अपना केस जो है वो है 2,750 रुपीज़ का। और अपना जो पावर सप्लाई है वो है 2,700 का। और HSD है अपनी 3,000 रुपीज़ की। तो आप देख सकते हैं 49,510 रुपीज़ ही हो रहे हैं।
काफ़ी अच्छा बिल्ड है दोस्तों, ये आप ये बिल्ड कर सकते हैं। और जो मैंने आपको CPU बताया वो आपको AMD कंप्यूटर से लेनी पड़ेगी, क्योंकि ये अमेज़ॉन पे अवेलेबल नहीं है। ये जैसा आप देख सकते हैं, ये AMD कंप्यूटर से लेनी पड़ेगी आपको। मैं इसकी आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से परचेस कर सकते हैं। तो चलिए गाइस, आज के लिए सिर्फ इतना ही। मिलते हैं अपनी एक दूसरी वीडियो में।